वो देखिए महाराज ने आवाज लगा दी है और ये सारी की सारी गायें देखिए आप कैसे आना शुरू कर दिया है। सारी की सारी गायों ने एक ही आवाज में, ये देखिए आप। अभी ये चारा चक रही थी, चारे के लिए जा रही थी। अभी अच्छी तरह से भोजन इन्होंने कर लिया है। ये देखिए आप, महाराज जी ने आवाज लगाई और ये गौशाला के अंदर जाने वाली हैं। ये देखिए आप, वो देखिए एक ही आवाज में सारी की सारी गायें आना शुरू हो गई हैं। ये देखिए आप, इस गौशाला की सबसे बड़ी खास बात ये है, आज हम पहुंचे हैं भिवानी के पास सिंडवा गांव में, जहाँ की ये गौशाला है। देखिए आप, सारी की सारी गायें कैसे दौड़ी चली आती है। एक ही आवाज में ये सारी की सारी गायें आना शुरू कर दिया है सभी ने। ये देखिए आप, कैसे दौड़ी चली आ रही हैं सारी की सारी गायें। एक ही आवाज लगाई है महाराज जी ने सिर्फ, और इनको संकेत मिल गया कि अब हमें गौशाला के अंदर जाना है। वो देखिए आप, पीछे भी सारी की सारी गाय जहां पर भी आपको नजर आएगी वो अंदर इस गौशाला में, वो वहां पर जाने वाली है। वो देखिए आप, उधर से अब महाराज आवाज लगाते हुए आगे निकल गए हैं ताकि कोई भी गौ माता को चोट ना लगे, इसलिए वो आगे चले गए हैं। उधर चले गए हैं गौ महाराज जी। देख, और अंदर भी इनके चारे की पूरी व्यवस्था की गई है। इनको मैं भी आज 2-3 घंटे इनके साथ रहा हूं, तो वो देखिए आप कैसे भागी चली आ रही हैं सारी की सारी गायें। महाराज की एक ही आवाज से सारी की सारी गायें दौड़ी चली आ रही है। और ये देखिए आप, इधर भी वो अंदर देखिए, ये अंदर जा रही हैं सारी की सारी गौ माताएं गौशाला के अंदर। वो भी मैं दिखा देना चाहता हूँ आपको। ये देखिए आप, गौशाला के अंदर जा रही हैं। तो देखिए, मैं दूर हूँ गौशाला से तो थोड़ा दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए अंदर की तरफ जा रही हैं, और इधर खुले में विचरण कर रही थी सारी गौ माताएं। एक ही आवाज में महाराज जी के एक ही आवाज में ये गौशाला के अंदर जा रही है सारी की सारी गायें। हजारों की संख्या में आपको इस गौशाला में देसी गायें देखने को मिलेगी। और स्पेशल मैं यहाँ पर ये सब देखने के लिए आया था कि कैसे यहाँ पर एक ही आवाज में गायों को बुलाया जाता है। ये अद्भुत नज़ारा आज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये देखिए आप, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा। ये देखिए, पीछे भी आपको गायें नजर आ रही हैं। अभी तो ये पीछे भी गायें आ रही हैं। ये देखिए आप, सारी की सारी गायें दौड़ी चली आ रही हैं। और सबसे खास बात ये है यहाँ की कि गायें खुले में चर रही हैं। खुले में चरते हुए उन गायों को बुलाना, ये बात विशेष है यहाँ की। खुले गायों में जब खुले में चर रही हैं गौ माताएं, और उनको आवाज दे करके गौशाला के अंदर ले जाना, ये दृश्य ये समझाती है हमें कि ये इनका हर रोज का रूटीन है, हर रोज का रूटीन। महाराज जी, आप क्या बताना चाहोगे आप हमारे व्यूवर्स को? व्यूवर्स को यही है, जितना हो सके इनकी सेवा करनी चाहिए, जीव जंतुओं की करना चाहिए। हाँ जी, हाँ जी। आदमी तो इतना खान पान से, क्योंकि जहर हो गया खान पान में, इतना जहर हो गया तो आदमी के दिमाग में जहर हो गया। दुनिया बहुत अच्छी है, लेकिन फिर भी तो इनमें प्यार मिलता है ज्यादा, और इनकी सेवा करनी चाहिए। आदमी इसलिए पैदा होता है जीव जंतुओं की सेवा करे। जीव जंतु की अपने 2 बच्चों के लिए लगे रहो, भाग दौड़ी, कोई जीवन थोड़ी है, अपनी अपनी समझ है बाकी लिए। हाँ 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 हाँ, हमने तो ये हमारा मन लग रहा है, ठीक है। जैसे कि आप ये गौशाला चलाते हो, कितने साल हो गए हैं इस गौशाला को चलाते हुए आप? मैं तो 4 साल है, मैं नहीं चलाने वाला, परमात्मा है। हाँ जी।
सब परमात्मा करने वाला है। हाँ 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 हाँ, ये तो ऐसा है कुछ महाराज। नहीं है मैं चलाने वाला, मैं कुछ नहीं है, मैं तो हूँ ही नहीं, ये शरीर किराए पे ले रखा कोई दिन के लिए, हाँ जी हाँ जी और हाँ जी। ऐसा कुछ नहीं है। हाँ हाँ हाँ। तो जैसे कि बहुत सारे गोपालक भाई बोलते हैं कि देसी गायें जो होती हैं दूध कम देती हैं महाराज जी, या फिर वो घाटे का सौदा है, इसके बारे में क्या कहना चाहोगे ऐसा महाराज? कुछ नहीं है, हाँ जी। जीव की सेवा करो, कोई फायदे के लिए कोई काम मत करो। इसमें हजारों गुण है, इसके दूध से न कोई रोग नहीं होता शरीर में। हाँ। भैंस का दूध है न स्वाय फैट पैदा करता है, शरीर में खून जमता, हार्ट अटैक बीमारी, ये बीपी लो है, ये सब भैंस का दूध से हो रहा है। बीमारियां, हजारों बीमारियां हैं जो उस भैंस के दूध से ही, राक्षस है ये भैंस, राक्षस है उसका हम दूध पी रहे हैं। तो देसी गाय रखनी चाहिए हमें। रखने की अब पूछे मत, इनके ये जो हजारों गौशाला है जैसे कि इसका संचालन होता है, तो कैसे इसकी संचालन होता है, इसके बारे में जरूर बताइएगा आप। पता नहीं, वो परमात्मा कर रहा है, चल रहा है, अच्छा। लोग दे रहे हैं, अभी खुआ रहे हैं। अच्छा अच्छा। ऐसा कुछ नहीं। हाँ हाँ। तो जैसे कि ये यहाँ पर ये गोचर भूमि है, ये जंगल आपने जो गौ माता के लिए स्पेशल छोड़ रखा है, यहाँ पर कितना एरिया होगा यहाँ पर महाराज जी? ये ज्यादा नहीं है, लेकिन इनके लिए ठीक है जितना भी है। अच्छा अच्छा, ठीक है, तो इनके लिए पर्याप्त है। अच्छा ठीक है महाराज जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।